हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को और एक नया वीडियो पे। दोस्तों इस वीडियो में अभी हम दिखा रहे हैं ये पुराना वाला 35 साल का पुराना रोड रूलर ये रोड पे खड़ा हुआ है। ये देखिए गाइस कैसा है इसका कंडीशन। ये रहा इसका स्टीयरिंग, देखिए कैसा फ्रीली घूम रहा है।